अरे योगी जी, सुबह से शाम हो गई, ना मेरा एक संतरा बिका है, ना आपका केला बिका है। अंगूर केजरीवाल के बिक भी गए थोड़े बहुत। अरे योगी जी, एक बात बताओ, अपना लोग ये ट्रक रोककर यहाँ पर फल बेच रहे हैं। अगर अपने ट्रक के मालिक मोदी जी आ गए तो वो तो बहुत नाराज होंगे। आगे आ गए राहुल, ये देखो पीछे अपने मुड़ के, मैं आ गया। अरे तुम मेरे चारों के चारों ट्रक रोककर बीच रोड पर फल बेच रहे हो। राहुल तुम संतरे बेच रहे हो, योगी जी केले बेच रहे हैं और केजरीवाल अंगूर बेच रहे हैं। अरे तुम चारों लोग मेरे 4 ट्रक चलाती हो और चारों के चारों ट्रक तुमने रोड पे खड़ा कर दिए, घर से लगभग 50 किलोमीटर दूर। वो तो भला हो लालू जी का, उन्होंने देख लिया और मुझे फोन करा कि आपके चारों के चारों ट्रक बीच रोड पर खड़े हुए हैं। तो मैं भागता हुआ चला आया यहाँ पर। यहाँ आकर देखा तो आप चारों के चारों लोग फल बेच रहे हो। ऐसा क्यों कर रहे हो बताओ? देखो मोदी जी, हम इतने रुपए में ड्राइवरी नहीं करेंगे आपके ट्रक पर। आप हमारी तनख्वाह बढ़ाओ, नहीं तो हम रोड पर यूं ही ट्रक खड़ा करके फल बेचा करेंगे। योगी जी कैसी बात करती हो? आज से 4 साल पहले दिवाली पे मैंने तुम्हारी तनख्वाह बढ़ाई तो थी, 1000 रुपए महीना थी, सीधे 1200 रुपए महीना करी थी मैंने तुम्हारी तनख्वाह। अच्छा ये बताओ, तुम फल बेच के 1200 रुपए महीना कमा लोगे? फल उल तो तुमसे बिकेंगे नहीं, ऐसी फल खाते रहोगे जैसे केजरीवाल के अंगूर तोड़ तोड़ के अखिलेश खा रहा है। ये बताओ, तुम्हें मैंने 2 महीने से तो तनख्वाह दी नहीं है, ये फल कहां से खरीद के लाए बेचने के लिए? अरे मोदी जी, थोड़ी बहुत सवारी मिल गई थी, उन्हीं को ट्रक में बैठा के किराया लिया था उनसे। किराए के रूम में जो पैसे मिले उन्हीं से फल खरीद लिए हमने। लेकिन केजरीवाल, ये ट्रक तो मेरे हैं, इनसे जो भी कमाई होगी वो मेरी होना चाहिए, तुमने पैसे क्यों रखे? अरे मोदी जी एक बात बताओ, इस ट्रक में हम जो भी सामान लाते हैं उसका भाड़ा तो आप ही लेते हो। अगर कोई सवारी बैठा लेते क्या उसका भी भाड़ा तुम ही लोगे? ऐसा तो कोई ट्रक मालिक नहीं करता है। सवारियों का पैसा ट्रक ड्राइवरों का होता है, वो हमारा पैसा है। वो सब छोड़ो, अब ये बताओ हमारी तनख्वाह बढ़ाओगे कि नहीं, या हम आपके ये ट्रक छोड़कर जाएं? चलो ठीक है अखिलेश, 1200 रुपए महीना देता था मैं आप लोगों को तनख्वाह, अब सीधे 2000 रुपए हो गई तुम्हारी तनख्वाह। और ये सारे के सारे फल भी मुझे दो, घर ले जाता हूँ, इन फलों को मैं खाता रहूंगा। और भाई लोगों को वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।